अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको जिस सिरप का तारफ़ करवाने जा रहे हैं इसका नाम है सेरोलिन। सेरोलिन सिरप बलगमी खांसी, सांस की नालियों में रुकावट, बलगम की वजह से दमे वाली कैफियत का बनना, सीने से रेशे की आवाज़ें आना, सीने में जकड़न जैसी तकलीफ़ में बेहतरीन रिज़ल्ट है। बड़ों के लिए 2 चाय के चम्मच सुबह दोपहर शाम, 7 से 12 साल के बच्चों के लिए 1 चाय का चम्मच दिन में 3 मरतबा और 2 से 4 साल के बच्चों को आधी चम्मच तक दे सकते हैं। मर्ज़ की शिद्दत को तकलीफ़ की शिद्दत को मद्देनज़र रखते हुए खुराक में कमी बेशी कर सकते हैं। इस्तेमाल कीजिए और दुआओं में याद रखिए।